अंदर से आवाज भगवान की नहीं आ रही। वो जिस गुण में आप स्थित हैं, सतोगुण रजोगुण तमोगुण, उसके हिसाब से वो आपका मन बोलता है। तो आपको ये कंफर्म करना पड़ेगा जब भी गुरु होता है। किताब से तो कंफर्म कर नहीं सकते, तो आपको किताब से कई चीजें कंफर्म हो जाती है, जैसे कि अंदर से आवाज आती है। लोग कहते हैं, हमें जो बहुत शराब पीते हैं वो कहते हैं अंदर से आवाज आ रही, अंदर से आवाज आ रही है पीने के लिए। तो क्या वो राइट है? भगवान की आवाज है भाई? नहीं, उसको चेक करना पड़ेगा, उसको कंफर्म करना पड़ेगा। तो ये एक बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, ये ध्यान रखिएगा। तो इस चीज को समझिए कि हर चीज को हम स्टैंडर्ड से, शास्त्रों से या गुरु से उसको कंफर्म करते हैं। तो ये बिफोर कंफर्मिंग, और भगवान यदि आपके अंदर से बोल रहे हैं तो उस स्थिति के अंदर वो कृष्ण भक्ति करने के सिवा और कुछ बोलेंगे ही नहीं, क्योंकि भगवान आपका उद्धार करना चाहते हैं। और आपका मतलब शरीर नहीं, मन नहीं, लेकिन आत्मा, जो कि आप हैं, जो कि मैं हूँ, जो कि सब है, उसका उद्धार के लिए बात करेंगे, है ना जी। आपको हार्ट अटैक हो रहा है तो डॉक्टर असली क्या कहेगा आपसे? आपकी शर्ट भी फटी हुई है तो बोलेंगे शर्ट सीले भाई तो ठीक हो जाएगा? नहीं, वो आपके हृदय पे जाएंगे, हृदय को चेक करें। तो आज ये समझना होगा। समझ में आया आपके?